यार चमन, आज तो अच्छी कमाई हो गई, चलो चलते हैं। अरे रुक, मेरे पैसे कहीं गिर गए हैं लगता है। यार मुझे तो बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ खड़ा होने में, क्या बताओ, आज तो मजे आ गए। यार गर्दन थोड़ी सी अकड़ गई, थोड़ी सीधी कर लेता हूँ। अरे अंकल, आप यहाँ पर क्या कर रहे हो? मेरे पैसे गिर गए हैं, कहीं आपने तो नहीं लिए? जरा दिखने दो इधर उधर घूम के। जब तक ये दोनों चले नहीं जाते मैं तो यहाँ से हिलने वाला नहीं हूँ। यार अंकल, आज मैं भी देखता हूँ आप कितनी देर तक खड़े रहते हो ऐसे। आज तो मैं यहीं पे खाऊंगा, पीऊंगा और सोऊंगा। चलो दोस्तों, आप लोग भी जल्दी से पार्ट 2 के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दो।